हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको कि कीबोर्ड वॉइस साउंड कैसे ऑन या ऑफ करें। दोस्तों आसान ट्रिकों में बताऊंगा आपको। ओनली दो सेटिंग करनी है आपको। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम एक बार चेक कर लेते हैं साउंड को। तो चलिए एक बार देखते हैं। ये देखिए दोस्तों किस तरीके से वाइब्रेट और कीबोर्ड साउंड आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इसको करते हैं ऑफ। तो सबसे पहले हमें जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पे जाने के बाद सबसे पहले जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद देखना है, इधर देखोगे आप वाइब्रेट ऑन टैब, इसको करना है ऑन। इसको करोगे क्लिक तो इस पे फोर ऑप्शन है, ऑफ लाइट मीडियम स्ट्रॉन्ग। इस पर फोर ऑप्शन है, ऑफ लाइट मीडियम स्ट्रॉन्ग। तो हमारे को ये करना है ऑफ। ये देखिए ये हो गया साउंड ऑफ। ये हो गया साउंड ऑफ। इसके बाद हमारे को जाना है एडिशनल सेटिंग पर। एडिशनल सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों हमारे को जाना है लैंग्वेज एंड इनपुट। इस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आप देखोगे इधर लिखा हुआ है इनपुट इन मेथड। तो इसमें आप देखोगे मैनेज कीबोर्ड। तो इस पे आप क्लिक करोगे। इधर देखोगे दोस्तों इनपुट एंड मेथड पे आप पहले एक बार देखोगे कि जीबोर्ड सेलेक्टेड है। इसके बाद आपको जाना है मैनेज इन कीबोर्ड पर। इस पर क्लिक करने के बाद जीबोर्ड सिलेक्टेड है उस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों इधर देखोगे आप प्रिफरेंस पर लिखा हुआ है, इस पर करना है आपको क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए की प्रेस साउंड। तो साउंड ऑन की प्रेस इसको करना है। ये देखिए की प्रेस में आपको क्लिक करना है साउंड ऑन की प्रेस, इसको करना है ऑफ। अब एक बार हम देखते हैं हमने जो किया है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। दोस्तों इसके बाद हम चलते हैं यूट्यूब पर। यूट्यूब पर एक बार कीबोर्ड वॉइस साउंड टैप करके देखिए। ये देखिए दोस्तों ये सक्सेसफुल हो गया है, वाइब्रेट भी ऑफ हो गया और साउंड भी ऑफ। तो दोस्तों ये आसान सी ट्रिक है दोस्तों हमारे